सीता राम सीता राम। जय सिया राम, मिथिला धाम की जय। जल विहार, जल विहार जो कि 16 ड्रम का सेट बना हुआ है और उसके ऊपर मंडप बना हुआ है और उनके ऊपर अखंड रामधुन चलता रहेगा और ये मंडप जल के ऊपर तैरता रहेगा। साथ ही इस मंडप के ऊपर आप सब श्रद्धालु अपने स्वेच्छा से विवाह, मुंडन जैसे शुभ कर्म भी करवा सकते हैं। इस मंडप के ऊपर एक साथ 50 लोग चढ़ सकते हैं। तो आप सब श्रद्धालु भी आइए, दर्शन करके पुण्य लाभ प्राप्त करें। स्थान श्री राम जानकी मंदिर क्वाड, शिलानाथ धाम मेला क्षेत्र के बगल में। तो ये जल विहार अखंड रामधुन मंडप के ऊपर महाशिवरात्रि 26 फरवरी से शुभ आरंभ हो जाएगा और इनके लिए कलश शोभा यात्रा 25 फरवरी सुबह 7 बजे से होगा। कलश शोभा यात्रा ददरी छत्र से चलकर राम जानकी मंदिर क्वाड तक आएगी। इन कलश यात्रा में जिन माता बहनों को भाग लेना हो तो मात्र 51 रुपया चंदा देकर अपना नाम लिखवा ले। जय सिया राम, सीता राम, जय सिया राम, जय मिथिला धाम। जल विहार, जल विहार जे कि 16 टा ड्रम के एकटा सेट तैयार कयल गेलै आ ताहि के ऊपर में मंडप बनाओल गेलै आ मंडप के ऊपर में अखंड राम नाम के धुन चलैत रहत आ ई मंडप पोखरी के चारू तरफ जल के ऊपर घूमैत रहत। ओतबे नहि, जिनका जे श्रद्धालु के एहि के ऊपर में मुंडन, विवाह या एहि प्रकार के कोनो शुभ काम करबाक हुए मंडप के ऊपर तऽ करवा सकै छी। एहि मंडप के ऊपर में एक साथ 50 व्यक्ति चढ़ि सकै छथि। ई स्थान है श्री राम जानकी मंदिर वार्ड, शिलानाथ धाम मेला क्षेत्र के बगल में। तो एहि जल विहार के आरंभ या मंडप के ऊपर में अखंड रामधुन के शुरुआत महाशिवरात्रि 26 फरवरी के दिन से भ जायत आ ताहि के लेल कलश शोभा यात्रा 25 फरवरी भोरे 7 बजे से हैत। कलश शोभा यात्रा ददरी क्षेत्र से निकल कऽ श्री राम जानकी मंदिर क्वाड तक आओत। तऽ एहि कलश शोभा यात्रा में जे माय बहिन सब भाग लिअ चाहै छी अपन अपन नामांकन 51 टका चंदा दऽ कऽ करवा लिअ। नामांकन प्रारंभ। संगे अपने सब धर्मानुरागी भक्तजन से सेहो निवेदन कि अपनहु सब आओ, दर्शन करू, अपन स्वेच्छा के हिसाब से एहिमे अपन तन मन धन से सहयोग सेहो दियौ। जय सिया राम। बजरंग बली। जी हाँ, अहूँ सब अगर चाहे छी कोनो प्रकार के ऑडियो रिकॉर्डिंग करवाबऽ के, अपन दुकान आ प्रतिष्ठान के प्रचार कराबऽ के, या हम सब छी मिथिलावासी के पेज पर विज्ञापन दै के आ लाखों लोग तक अपन दुकान या प्रतिष्ठान के पहुंचाबऽ के, तऽ संपर्क करी। संपर्क मोबाइल नंबर अहाँ के स्क्रीन पर चलि रहल अइ। जय मिथिला, जय मैथिली।